हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी ठीक हूँ। पर अभी तो सर्दी का मौसम चल रहा है और सच में मैं मतलब बहुत ठंड है यहाँ पर बंगाल में। तो अब जो होता है ना कि सर्दी की मौसम आता है तो हमें सर्दी जुकाम वगैरह तो हो ही जाता है। तो अभी देखिए जैसे कि मेरा जैसे कि मेरा अभी मतलब ज़ुकाम हुआ है थोड़ा-सा और मतलब गले में भी थोड़ा-सा खुसखुस वो क्या बोलते हैं हो रहा है और मुझे जो है खाँसी भी मतलब रियल वाला कफ़िंग जो है वो मुझे हो रहा है। तो आप लोग बहुत रिक्वेस्ट करते हो ना कि कफ़िंग चैलेंज का वीडियो बनाओ रियल कफ़िंग। तो गाइस आज अ, उन्हीं सब फ्रेंड्स के लिए है रियल रियल कफ़िंग का। तो जब मैं ऐसे ऐसे ही कफ़िंग करती थी, तो लाउड ज़्यादा होता था। बट सच में खाँसते-खाँसते ना मेरा लाउड भी थोड़ा-सा मतलब धीरे हो गया है क्योंकि अभी मतलब खाँसते-खाँसते मेरा एकदम से गला ही उधर-पुधर हो गया। तो खाँसी सही में हो रहा है। तो चलिए गाइस देखते हैं कितने टाइम तक कंटिन्यू कर पाते हैं क्योंकि कफ सिरप जो है वो भी ले रही हूँ मैं। अभी घूमने भी जाना है हमें तो थोड़ा-सा तबीयत जल्दी से ठीक करना है मुझे। देखते हैं 2-3 दिन में तो हो ही जाएगा। 30 तारीख को हम जाएँगे घूमने के लिए। गाइस चलिए वीडियो ज़्यादा कंटिन्यू नहीं करेंगे हम। अभी हमें थोड़ा-सा रेस्ट करना है। तो अभी के लिए तो इतना ही छोटू-सा वीडियो था। अगर आप लोगों को पसंद आया होगा रियल रियल कफ़िंग के लिए जो लोग कमेंट करते थे तो उन लोगों के लिए अगर आप लोगों को पसंद आता है तो प्लीज़ आप लोग और भी कमेंट कमेंट कीजिएगा और आप लोग लाइक कमेंट शेयर जिसको बोलते हैं कर दीजिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल कोई नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।